الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد كل درس میں ہم لوگوں نے بدن کی صفائی سے متعلق اسلامی شریعت کے سکھائے ہوئے آداب کا تذکرہ شروع کیا تھا. میں نے بتایا آپ کے سامنے کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے مائی عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ نے روایت کیا ہے, جیسا کہ صحیح مسلم میں یہ حدیث ہے کہ عشر من الفطرہ, دس باتیں فطرت میں سے ہیں, اور پھر ان میں سے کچھ باتیں جن کا بدن کی صفائی سے تعلق تھا کل ان کا تذکرہ ہوا. آج آپ کے سامنے بقیہ کچھ باتوں کا تذکرہ کرنے جا رہا ہوں جن کا تعلق بدن کی صفائی سے ہے. آج ہم جو بات کریں گے سارے کے سارے مسائل, انسان کو اللہ تعالیٰ نے جو بال دیے ہیں ان بالوں کے احکام اور مسائل کیا ہیں, اس پر ہم جو ہے بات کریں گے. اسلامی شریعت کے مطابق انسان کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو بال دیے ہیں وہ تین قسم کے ہیں. ایک قسم کے بال ایسے ہیں کہ جن کا نکالنا واجب اور ضروری ہے, وہ رکھ نہیں سکتا آدمی. دوسرے قسم کے بال وہ ہیں کہ جن کو نکالنا جائز نہیں ہے, جن کو نکالنا یا کاٹنا نکالنا جائز نہیں ہوگا. اور تیسرے قسم کے بال وہ ہیں کہ جن کو آدمی رکھنا چاہے تو رکھے, یا کسی ضرورت کے تحت یا ایسے ہی نکالنا چاہے تو اسے انسان کو اختیار ہے. تو انسان کے جسم میں اللہ تعالیٰ نے بال جو دیے ہیں, چاہے سر کے بال ہوں, آپ کو پتا ہے انسان کے جسم کے, حتیٰ کہ یہ ہاتھ پر, یہ آپ کے رواں جو آتے ہیں, یہ چہرے پر بسا اوقات رو, یہ سارے کے سارے ان تین حصوں میں بٹ جاتے ہیں جو تین حصے میں نے آپ کے سامنے بیان کیے. ان میں سے سب سے پہلا حصہ ہے کہ وہ بال جن کا نکالنا ضروری ہے, جن کے نکالنے کا اسلامی شریعت نے حکم دیا ہے. سب سے پہلے تو بغل کے بال ہیں, اور دوسرے نمبر پر زیر ناف کے بال ہیں. یہ دونوں کے دونوں, مرد و عورت دونوں کو پوری طریقے سے نکالنا ہے. اور تیسری قسم کے بال جو صرف مردوں سے متعلق ہیں وہ ہیں مونچھ کے بال. مونچھ کے جو بال ہیں ان کو بھی نکالنے کا اسلامی شریعت نے حکم دیا. جہاں تک کہ پہلی دو قسم کے بال ہیں جن کو نکالنے کا اسلامی شریعت نے حکم دیا ہے, ان کو حدیث کے الفاظ میں یہ الفاظ آئے ہیں کہ بغل کے جو بال ہیں ان کو اکھاڑا جائے, اکھاڑ کر نکالا جائے. نتف العبد کے الفاظ اللہ کے نبی نے استعمال فرمائے, اور وہی زیر ناف کے لیے حلق, مونڈنے کا لفظ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے استعمال کیا. اہل علم نے لکھا ہے کہ بغل کے بال نکالنے کا صحیح طریقہ یہی ہے کہ جب بال آنے شروع ہوں تو آدمی کھینچ کر نکالنا شروع کرے, تو اس کا فائدہ یہ ہوتا ہے کہ بال زیادہ بڑھتے نہیں ہیں. پھر آدمی کو رفتہ رفتہ بال یا تو ختم ہو جاتے ہیں یا بہت کم بال آتے ہیں, جس کی وجہ سے بار بار صفائی کی نوبت نہیں آتی. لیکن اگر کوئی آدمی, اکھاڑنے میں درد بھی ہوتا ہے, تکلیف ہوتی ہے شروع شروع میں جب آدمی کو عادت نہ ہو, تو اگر اس کے بجائے کسی اور ذریعے سے نکالنا چاہے, جیسے موڑنا چاہے, یا پھر یہ کہ پرانے زمانے میں ایک قسم کا چونا آتا تھا جس کے ذریعے بال نکالتے تھے, جو آج نئے زمانے میں آپ کو پتا ہے مختلف قسم کی دوائیاں, ادویات وغیرہ لوگ استعمال کرتے ہیں, ان میں سے کوئی بھی شکل استعمال کی جائے تو جائز ہے. ایسے ہی دوسری قسم کے بال بھی ہیں, مونڈنے کا حکم ہے. لیکن اگر کوئی دوسرا ذریعہ بھی استعمال کر کے وہ بال ہٹا دیے جائیں تو کوئی حرج کی بات نہیں ہے. جہاں تک مونچھ کے بال ہے, اسلامی شریعت نے اس بات سے منع کیا کہ بال آدمی کو مونچھ کے بال نہیں بڑھنے چاہیے, یعنی اتنی موٹی مونچھ نہیں رکھنی چاہیے یا اتنے لمبے بال نہیں رکھنے چاہیے جو آپ کے ہونٹ تک اتر کر آئے. اس طرح کہ آپ کچھ کھائیں تو وہ بال لگیں, کچھ آپ پانی پیئیں تو وہ بال لگیں, ایسا اسلامی شریعت میں مونچھ رکھنے سے منع کیا گیا. اب کتنی مونچھ زیادہ سے زیادہ رکھی جا سکتی یا کتنی, کیسے مونچھ کو نکالا جائے, حدیث کے الفاظ میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا قص الشارب, کاٹنا, مونچھ کو کاٹنے کا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دیا, یعنی قینچی سے کاٹنا. اور ایک اور لفظ استعمال ہوا احف الشوارب, احف الشوارب,
यानी इहफा का माना होता है किसी चीज को जड़ से काटें तो उसको जो है इहफा कहते हैं। अब इस लफ्ज के समझने में अहले इल्म की दो जमातें, एक जमात अहले इल्म की यह कहती है कि आप अपनी कैंची से जितने नीचे तक जड़ से काट सकते हैं मूछ काट दें आप अपनी, और वहीं इमाम मालिक रहमतुल्लाह अलैह या दीगर अहले इल्म के पास ये मौकिफ है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुक्म के मुताबिक कैंची से बाल काटने चाहिए उतना ही, जड़ से काटने का मफहूम नहीं है। जो लफ्ज ये जो लफ्ज आया कि अहफू के उसको जो है गहराई से काटो, तो उसका मतलब यह है कि ये जो मूछ के बाल हद से बड़े हुए हो तो जहां से उनकी हद बढ़ रही है वहां से उनको पूरी जड़ से काटो, ये उसका मफहूम है। मुख्तसर अल्फाज में ये कि मूछ के बाल या तो आदमी को इतने छोटे रखने चाहिए कि वो बाल कैंची में से कट हो जाने के बाद जो बचे वही बचे, या बड़ी अगर कोई मूछ रखना चाहता है तो इतनी ही कि वो मूछ के बाल आदमी के मुंह में ना आने पाए, पीने में खाने में ना आए। इस्लामी शरीयत का ये हुक्म है, ये अदब है मूछ के सिलसिले में। और यही बाज़ अहले इल्म ने यह बात लिखी है कि मूंड लेना, मूछ को जो है मूंड लेना ये खिलाफ सुन्नत है। खिलाफ सुन्नत का मतलब क्या है? वो ये कहते हैं कि इहफा का जो लफ्ज आया है वो कैंची से जितना काटा जाए काटा जाए, लेकिन मूंड ना अल्लाह के नबी ने इसका हुक्म नहीं दिया, अल्लाह के नबी ने काटने का हुक्म दिया है। बहरहाल ये वो बाल हैं जिनके निकालने का हुक्म दिया, तीन किस्म के बाल हैं जो आदमी को निकालने चाहिए इस्लामी शरीयत ने जो अदब सिखाया। अब ये जो निकालने की मुद्दत है इसकी मुद्दत भी वही है जो 40 दिन वाली बात है। कल के दर्स में मैंने आपके सामने हजरत अनस इब्ने मालिक रदियल्लाहु तआला अन्हु की यह हदीस पढ़कर सुनाई। सही मुस्लिम की रिवायत में फरमाते हैं कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें ये चारों चीजों के लिए, तीनों बाल निकालने के लिए यानी बगल के बाल, जेर नाव के बाल और मूछ के बाल और उसके साथ नाखून काटना, इन चारों कामों के लिए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ज्यादा से ज्यादा 40 दिन का वक्त दिया है। 40 दिन ज्यादा से ज्यादा उससे पहले आदमी को अपने बाल काट लेने चाहिए। अब 40 दिन के बाद अगर कोई रखता है तो बाज़ अहले इल्म का हराम है यानी गुना होगा हर दिन, और बाज़ अहले इल्म का गुना तो नहीं लेकिन इस्लामी शरीयत की नजर में नापसंदीदा काम यानी मकरूह काम कर रहा है, नापसंदीदा। 40 दिन से ज्यादा अगर कोई अपनी मूछ नहीं काटता है, अपने बाल नहीं निकालता है तो यह मसला है। अलबत्ता यहां एक मसला जरूर बताना चाहूंगा कि बाज लोगों के दरमियान ये बात मशहूर है कि अगर कोई आदमी 40 दिन तक या चार काम नहीं करता है, 40 दिन से ज्यादा गुजर जाते हैं तो मशहूर है कि उस आदमी की नमाज नहीं कबूल होती। या बाज लोगों की जबानी ऐसे भी सुना जाता है, वो कहते हैं कि अल्लाह ताला की लानत उस पर उतरती है। आप ये बात याद रखें, ये दोनों बातें साबित नहीं है, ये दोनों बातें साबित नहीं। हां अहले इल्म ने यह कहा है कि अल्लाह के नबी ने जब मुद्दत मुतय्यन कर दी उस मुद्दत के बाद भी बाकी रखना यह अल्लाह के रसूल की मुखालफत है, यह हराम है, और अगर हराम है तो फिर आप गुनहगार होंगे यह बात है, लेकिन नमाज कबूल नहीं होगी या अल्लाह की लानत बरसती रहेगी यह बात साबित नहीं है। तो यह पहले किस्म के बाल हैं जिनका निकालना जरूरी है, इनमें से दो मर्द औरत में है और तीसरी चीज सिर्फ मर्दों से मुताल्लिक है। दूसरी किस्म बालों से मुताल्लिक वो है कि जिनका निकालना या काटना इस्लामी शरीयत की नजर में जायज नहीं है। वो कौन से बाल हैं? तो अहले इल्म ने लिखा कि सबसे पहले उसमें दाढ़ी है, दाढ़ी मूंडना हराम है, और दाढ़ी को एक मुट्ठी से पहले यानी आप अपनी ठूडी जो है ठुड्डी से पकड़ के जो हिस्सा आता है आप एक मुट्ठी से पहले तक अगर आप काटते हैं तो यह नाजायज और हराम है। मूंढना भी हराम है और ऐसे काटना, इतनी छोटी काटना कि आपकी मुट्ठी में ना समा सके, यह हराम और नाजायज है। हां एक मुट्ठी के बाद काटा जा सकता है कि नहीं काटा जा सकता, इस सिलसिले में अहले इल्म के तीन राय। बाज अहले इल्म यह मानते हैं कि एक मुट्ठी से ज्यादा रखना जायज ही नहीं, काटना वाजिब है। वहीं बाज अहले इल्म बराक्स ये कहते हैं कि नहीं, असल हुक्म यही है कि दाढ़ी को छोड़ ही देना चाहिए, हाथ लगाना ही नहीं चाहिए। और वहीं तीसरा मौकिफ ये है कि एक मुठ के बाद अगर कोई आदमी काटना चाहे तो काट सकता है, लेकिन अगर रखे तो ये बेहतर है। ये बाज अहले इल्म के ये तीन कौल हैं। लेकिन इसमें कम से कम इतना तो मसला मालूम होता है कि एक मुठ्ठी दाढ़ी से कम काटना या मूंढना इस्लामी शरीयत की नजर में नाजायज और हराम है, यह पहली बात है।
दूसरे बाल जिनका कान जिनका निकालना जायज नहीं है, यह खास तौर पर औरतों से मुताल्लिक कहा गया। बाज औरतों के पास एक तरीका है कि वह अपनी ये जो भवें होती हैं इनको बारीक करने के लिए बाल काटती हैं, और वैसे ही चेहरे पे हल्का हल्का जो रुआ आता है, हल्के हल्के से बाल जो पुख्ता नहीं होते, कभी पुख्ता बाल मर्दों की तरह नहीं होते लेकिन हल्का हल्का रुआ होता है, इसको निकालते हैं, जिसको फेशियल करना कहते हैं औरतों के पास। इन सब चीजों को बाल जो है नोच कर निकाले जाते हैं, इन दोनों बातों से इस्लामी शरीयत ने मना किया। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह ताला ने लानत भेजी है ऐसी औरतों पर जो अपने ये बाल निकालती हैं या निकलवाती हैं, यानी जो निकलवाती हैं वो भी, या जो औरतें ये काम करती हैं निकालने का, ब्यूटी पार्लर में बहुत सारी खवातीन ये सब करती हैं। कहा अल्लाह ताला की लानत है ऐसे बाल नोचने या नोचवाने वालों पर, तो ये भी नाजायज है। तो मर्दों के लिए दाढ़ी के सिलसिले में, औरतों के लिए ये जो अपनी भवें बनाने के लिए या अपने चेहरे के रुआ वगैरह निकालने के लिए जो करती हैं ये जायज नहीं है। और तीसरे किस्म के जिनके बाल निकालना जायज नहीं है वह है औरतों का अपना सर मूंड लेना, औरतों का अपने सर को मूंड लेना, यह जायज नहीं। इस सिलसिले में सुनन के अंदर एक रिवायत आई है कि नबी अलैहिस्सलाम ने इस बात से मना फरमाया कि औरत अपना सर मूंढे, लेकिन यह रिवायत ज़ईफ है, यह रिवायत ज़ईफ है। अलबत्ता अहले इल्म ने यह बात जरूर कही है कि यह बाल मूंढना, औरतों का बाल मूंढना, यह मामला यह गैर मुस्लिम तहजीब का हिस्सा है, गैर मुस्लिमों की तहजीब का हिस्सा, और इस्लामी शरीयत में अल्लाह तबारक व तआला ने इसे औरतों के लिए दुरुस्त नहीं करार दिया। तो ये औरतों का अपना सर मूंढना जायज नहीं है। ये तीन किस्म के ये हैं जिनको जो है बाल को निकालना जायज नहीं है। एक तो दाढ़ी के बाल जिसकी तफसील मैंने जिक्र की, दूसरी अपनी भवें वगैरह बनाने के लिए औरतों का। अब जब औरतों के लिए नहीं तो मर्द तो वो सब कराएगा नहीं, अब अगर कोई मर्द भवें बनाए तो उसको क्या कहें, उसको कहेंगे ये औरतों का ही मुशाबहत इख्तियार करने वाला इंसान। जो चीज औरतों के लिए जायज नहीं वो मर्द करे तो ये तो बदरजौला जायज नहीं होगा। और ये जो बाल रुआ जो आते हैं चेहरे पर उनको निकालना भी ये जायज नहीं है। इसी तरह सर के बाल भी निकालना तीसरी किस्म है जायज नहीं। अलबत्ता इनमें जो है कुछ बारीकियां जो मैं आपको बताता हूं। अगर किसी औरत के सर में कोई ऐसी बीमारी आ जाए, कोई तकलीफ आ जाए कि जिसके लिए बाल निकालना जरूरी है, सर मूंढना जरूरी है, अगर दवा इलाज वगैरह के बाब से किसी मजबूरी की वजह से बाल निकालना हो तो निकाल सकते हैं, वो गुनाह नहीं, वो जरूरत के वक्त पर किया जाने वाला काम है, वो गुनाह नहीं, वो जायज है। और ऐसे ही अगर औरत को, बाज औरतों को दाढ़ी के बाल आ जाते हैं, या बाज औरतों को मूछ, यानी ये जो होता है ये रुआ नहीं होता बल्कि मर्दों की तरह पुख्ता मूछ आने लगती है, अहले इल्म ने कहा है कि ये औरतों की असल के खिलाफ है। इसलिए अगर औरतें ऐसे पुख्ता बाल आने वाले अगर निकालती है, चाहे वक्ती तौर पर निकाले या परमानेंट इलाज करके निकालवे, औरतों के लिए वो दोनों की दोनों चीजें जायज है, इसलिए कि ये औरत की फितरी तखलीक के खिलाफ है। तो उसका इलाज के तौर पर अगर कोई करे तो ये कर सकती है। रह गया एक और मसला, वो है औरतों के सर के बाल काटना, औरतों का अपने सर के बाल काटना, ये जायज है कि नहीं है। सही मसला इसमें ये है कि औरत अपने सर के बाल अगर जरूरत महसूस करती हो तो काट सकती है। बहुत ज्यादा लंबे किसी खातून के बाल हैं वो छोटे कर रही है, कर सकती है, या कोई औरत अपने बाल को संवारना चाहती है संवार सकती है, लेकिन अहले इल्म ने उसके लिए दो शर्तें रखी। पहली शर्त ये कि औरतों के बाल काटकर मर्दों से मुशाबहत नहीं होनी चाहिए, यानी कोई औरत ऐसे बाल काटे कि मर्दों जैसा उसका चेहरा नजर आए, उसका हेयर स्टाइल या बालों का तरीका मर्दों से मुशाबहत इख्तियार करे, यह जायज नहीं। इसलिए कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन औरतों पे लानत भेजी है जो मर्दों से मुशाबहत इख्तियार करती, इसलिए। और दूसरी शर्त यह है कि बाल के काटने में समाज की जो बुरी औरतें समझी जाती, शरीयत की नजर में जो बुरी हैं, दुनिया की नजर में नहीं, शरीयत की नजर में जो फासिक औरतें शुमार होती हैं, बेदीन औरतें शुमार होती हैं, वाज़े अल्फाज में कहें तो नए जमाने में जो फैशन की एक पहचान बनती हैं मुख्तलिफ सीरियलों या फिल्मों की एक्ट्रेसेस वगैरह, उनसे मुशाबहत इख्तियार करने वाली कटिंग या बाल कटवाना भी औरत के लिए जायज नहीं। हां, खुद अपनी खुशी से अपने शौहर के लिए अपने लिए ऐसे अंदाज में बाल काटती है जिससे
उसे बाल लंबे हो तो आसानी मिले या शौहर के सामने उसकी शक्लो सूरत अच्छी रहे, इस्लामी शरीयत में इसकी जवाज है। वजह यह है कि इससे मना करने की कोई दलील नहीं है। ये हुए बालों से मुतालिक वो अहकाम के जिनका छूना जायज नहीं है। अब रह गए तीसरे किस्म के बाल। ये वो बाल हैं जैसे आदमी के हाथ के बाल हैं, किसी के हाथ पे बहुत ज्यादा, कांधे पर आ गए, सीने पे बाल आ गए, पीठ पे बसा औकात कांधों पे सब बाल आ जाते हैं ऐसे, या पैरों पर बाल आ गए हैं। ये सारे बाल ऐसे हैं कि इंसान को इख्तियार है, मर्द को भी है, औरत को बदरजे औला है। अगर कहीं बाल निकल आए हैं, आदमी रखना चाहे तो रखे, कोई हर्ज नहीं। लेकिन वहीं अगर कोई आदमी निकालना चाहे तो इस्लामी शरीयत इस बात की इजाजत देती है कि निकाल सकता है, इसलिए कि ये वो बाल है जिनके बारे में न रखने का हुक्म आया है न उससे काटने का हुक्म आया है। तो इसका मतलब ये हुआ कि इस्लामी शरीयत ने आपको इसमें छूट दी है। तो ये तीन तकसीमें हमको याद रखनी चाहिए। ये हुई बात सबसे पहले बालों का बुनियादी मसला। हम आते हैं दूसरे मसले की तरफ, और वो मसला है बालों ही के सिलसिले में कि बालों का जोड़ लगाना। बालों का जोड़ लगाना, जैसे किसी के सर में बाल गिरने लगे, किसी औरत के सर पे बाल गिरने लगे और वो जोड़ लगाए, और ऐसे ही मर्द के सर पे बाल गिर जाए तो बाल जोड़ लगाना चाहे। मर्दों के यहां रिवाज नहीं है, औरतों के यहां पहले क्या था, नकली बालों का जोड़ा जो है लगाती थी। आपको याद होगा बहुत सारे लोगों ने बचपन में देखा होगा औरतें घरों के पास बाल लेकर आती थी। अब तो बाकायदा बाल मिलते हैं, बाकायदा लोग लगाते हैं। ऐसे इजाफी बाल, जायद बाल लगाने से अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मना फरमाया। अल्लाह के नबी ने फरमाया लअन अल्लाहुल वासिलत वल मुस्तौसिला, जो जोड़ लगाते हैं या जोड़ा लगाते हैं ऐसी खातून, लगाने वाली और लगवाने वाली दोनों पर अल्लाह ताला की लानत है। यह जायज नहीं है कि आपके बाल अगर गिर जाए तो लगाएं। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने में ऐसा भी हुआ कि एक खातून का मसला आया अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास कि अल्लाह के नबी इसकी शादी करीब है, शादी की मुनासिबत से हम लगा रहे हैं। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मना कर दिया, अल्लाह के नबी ने मना कर दिया, कहा एक तरह का धोखा है कि बाल किसी के कम हैं या नहीं है, वो इजाफी बाल लगाए तो इस्लामी शरीयत की नजर में जायज नहीं। अलबत्ता एक मसला नए जमाने के अंदर है, वो यूं कहिए बालों की असरनों खेती की जाती है, यानी बाल फिर से सर में उगाए जाते हैं, मुख्तलिफ किस्म की तिब्बी तजरबात के जरिए बाल उगाए जाते हैं। सही मसला इस सिलसिले में यह है कि वो किया जा सकता है, वो किया जा सकता है। वजह यह है कि उसमें बाहर से बाल लाकर लगाने से ज्यादा आदमी के सर में खुद बाल उगाने की बात की जाती है, वो सर से अलग नहीं किए जाते, वो फिर इंसान के सर का मुस्तकिल हिस्सा बन जाते हैं, तो फिर उसके इस्तेमाल में इंशाअल्लाह कोई हरज नहीं। ये एक मसला है। बालों के सिलसिले में एक और मसला भी मैं आपके सामने बता दूं। बालों की मर्दों के ताल्लुक से जहां तक मसला है, इस्लामी शरीयत ने बालों का ख्याल रखने का हुक्म दिया, मर्दों को भी औरतों को भी। मर्दों को सर और दाढ़ी के बाल, औरतों को सर के बाल, इनकी खूबसूरती का ख्याल रखने का अल्लाह के नबी ने हुक्म दिया। सुनन अबी दाऊद वगैरह की रिवायत है, नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया मन कान लहू शअरुन फलयुकरिम, जिस किसी के बाल हो सर या दाढ़ी और औरत है तो उसकी चोटियां, तो फल युक्रिम हो, अपने बालों का एहतराम करे, उनका ख्याल रखा करे। इसका मतलब यह हुआ कि बाल रखें जिन वालों पर यह भी जरूरी है कि अपने बालों का ख्याल रखें। और ख्याल कैसे रखा जाता है, दो तरीके से, एक बाल में तेल लगाना और दूसरा बाल में कंघा करना। मैं आपको बताऊं बहुत सारे लोग दाढ़ी से मुतनफिर होते क्यों पता है, उसकी वजह यह होती है कि बहुत सारे दाढ़ी रखने वाले हमारे भाई कभी दाढ़ी पे कंघा नहीं करते, कभी दाढ़ी को सलीके से संवार के नहीं रखते, बेतरतीब बाल, सर के बाल रखे होते हैं, मुंतशिर बाल हैं, आदमी देखे तो उसको बुरा लगता है, बिखरे बाल किस आदमी को अच्छे लगते हैं। इस्लामी शरीयत अदब यह सिखाती है कि जब आपने बाल रखे तो बालों का यह हक है कि आप उनका लिहाज रखें, उनकी खिदमत करें, और खिदमत यह है कि तेल भी इस्तेमाल करें, कंघा भी इस्तेमाल करें। यह इस्लामी शरीयत ने हम और आपको सिखलाया है कि हम और आप अपने बालों का लिहाज रखें, ख्याल रखें। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में माई आयशा ने यह जो कहा कि कान युजिबुहु तयम्मुनु फी तनउलिही व तरज्जुलिही, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सीधे तरफ से
चप्पल पहनना भी, सीधे तरफ से दाहिने तरफ से कंघा करना भी पसंद था। तो इस लफ्ज तरज्जुल की शरह करते हुए हाफिज इब्ने हजर रहमतुल्लाह अलैह ने लिखा है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने बालों को, दाढ़ी और सर के बालों को तेल भी लगाते थे और कंघा भी करते थे, अपने बालों का ख्याल रखा करते थे, और ऐसा करने में सीधी तरफ से करने को अल्लाह के नबी पसंद किया करते थे। हमें से बहुत सारे लोग हैं कभी अपने बालों का ख्याल नहीं रखा करते। आप बाल रखें, उसका ख्याल रखें। इसी तरह खवातीन, घरों के अंदर जो खवातीन होती हैं, खवातीन को चाहिए कि अगर बाल अल्लाह ने दिए तो जैसी जरूरत हो उसके मुताबिक अपने बालों को संभाल कर, संवार कर रखें, कंघा करके रखें। बेतरतीब बाल, बेतरतीब अंदाज में रहना इस्लामी शरीयत की नजर में कोई अच्छा तरीका नहीं। अपने आप को, अपने बालों को संवार कर रखने का इस्लामी शरीयत ने हुक्म दिया है। अलबत्ता यहां एक हदीस है जिसका तذکرہ आपके सामने जिक्र करना जरूरी, जिसका तذکرہ जरूरी है। सुनने अबी दाऊद, तिर्मिदी, नसई वगैरह की रिवायत है कि नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने बालों को रोजाना कंघी करने से मना किया, रोजाना कंघा करने से मना किया। एक हदीस है, सही हदीस है, अबू दाऊद, तिर्मिदी और नसई की। अब इसका क्या मतलब है, अल्लाह के नबी ने रोजाना कंघा करने से मना किया? तो अहले इल्म ने इसका मतलब यह बयान किया कि अरब के लोगों के यहां मर्दों के भी बाल लंबे रखने का रिवाज था, लंबे बाल वो रखते थे। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाल कम होते तो आपके कान की लोलकी के बराबर, और लंबे होते तो गर्दन के बराबर, और लंबे होते तो आपके कांधों तक अल्लाह के नबी के बाल होते थे। अल्लाह के नबी के खुद बाल थे, और अरब के लोगों के पास लंबे बाल रखने का रिवाज था। और लंबे बाल वाले लोग अपने बाल अगर तेल लगाकर बनाना चाहें तो काफी वक्त उनको लगता है। इसलिए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस बात से मना किया कि आदमी सिर्फ बाल बनाने ही में लगा रहे, ऐसा नहीं होना चाहिए। एक दिन बना लिया तो फिर एक दिन ना बनाकर दूसरे दिन अगर तेल वोल लगा के पूरे करे तो ठीक है। मतलब अहले इल्म ने यह बयान किया कि इस हदीस से यह मफहूम नहीं निकलता कि एक दिन कर लेने के बाद दो दिन तक हाथ ना लगाया जाए, यह मफहूम नहीं निकलता। बल्कि इसका मफहूम यह है कि अपने बालों का ख्याल रखे, लेकिन ऐसा भी ना हो कि आदमी सुबह शाम सिर्फ आईना देखता रहे, बाल बनाता रहे। बहुत सारे लोगों का मिजाज होता है एक बाल अगर इधर उतर गया, आईने के सामने 3 से 4 मिनट तक उसको दुरुस्त करते हुए खड़ा रहे। इससे अल्लाह के नबी ने मना किया कि आप अपने बाल संवारें, लेकिन अपने बाल के सामने इतने ना हो जाएं कि हमेशा बालों ही के पीछे पड़े हुए। यह मफहूम है, अहले इल्म ने इसका मफहूम यह बयान किया। अब बात आती है बालों के काटने के सिलसिले में। औरतों के सिलसिले में तो तफसील हो गई, मर्दों के बाल काटने का जो मसला है इसके सिलसिले में इस्लामी शरीयत ने यह बात बयान फरमाई। मैंने जैसे कहा नबी अलैहिस्सलाम को लंबे बाल रखना पसंद था, अल्लाह के नबी रखते थे। अगर कोई रखता है कानों तक, गर्दन तक, या अपने कांधों तक, गिरदा जिसे कहते हैं कानों तक अगर रखता है, बिल्कुल अच्छी बात है, रखना चाहिए। लेकिन अगर कोई आदमी उससे छोटे बाल काटना चाहे तो बाल काटने का भी एक अदब इस्लाम ने सिखाया, और वो ये है कि जब आप बाल काटें तो पूरे सर से अपने बाल काटने की आदत डालें। ये जो आज के जमाने में जो कटिंग आई है, मैं आपको बताऊं, पुराने जमाने में लोगों ने लिखा है, मजाक के तौर पर नहीं, संजीदगी के साथ लिखा है कि पुराने जमाने में गधों की कटिंग ऐसी होती थी। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक बात लिख के मना किया। अल्लाह के नबी हजरत अब्दुल्ला इब्ने उमर रदियल्लाहु तआला अन्हुमा ने फरमाया कि नबी अलैहिस्सलाम ने कज़ा से मना फरमाया। कज़ा क्या है? कज़ा क्या है? तो इब्ने कय्यिम रहमतुल्लाहि अलैहि ने उसकी 4 शक्लें नकल की हैं जो थी उस जमाने में। वो तरीका क्या है? कहीं से बाल काट देना, कहीं छोड़ देना, कहीं काटना, कहीं छोड़ देना, एक तरीका ये। दूसरा तरीका ये, कुछ लोग बाजू से पूरे काट लेते थे, दरमियान में बाल छोड़ देते। इब्ने कय्यिम ने लिखा है ये अवबाशों बदमाशों का तरीका है। और तीसरा तरीका इब्ने कय्यिम ने लिखा है दरमियान से काट लेते थे, किनारे छोड़ देते, का ये जो है मजहबी दूसरे मजहब के कौमों के लोगों का तरीका है। इब्ने कय्यिम रहमतुल्लाह अलैह ने ऐसी शक्लें गिनाई, और उसके बाद अहले इल्म ने लिखा है कि इसका मतलब यह है कि आदमी चाहे कैसे भी काटे, अगर सर के किसी एक हिस्से में काटकर किसी एक हिस्से में छोड़ दे, या निचले हिस्से में बिल्कुल बाल ही बाल छोटे इतने कर ले के बाल रहे ही नहीं, मुंडा दे और सर पे इतना सारा जमा के रखे बाल, ये सब इस्लामी शरीयत की नजर में पसंदीदा बाल नहीं। बालों का ऐसा कटवाना ये इस्लामी शरीयत की नजर में नापसंदीदा है। ये ऐसे किस किस्म के बाल इस्लामी शरीयत की नजर में पसंदीदा नहीं है।
आप ये बात याद रखें, बाल काटें तो पूरे सर से एक जैसे काटने की कोशिश कीजिए। कोशिश कीजिए कि आप जब काटें तो पूरे सर से आपके बाल काटें, और काटें तो करीब करीब बराबर आपके बाल रहें। यह शक्ल ना होने पाए कि कहीं से काटा है, कहीं से छोड़ दिया है, यहां तो बिल्कुल लगता है कि बाल है ही नहीं और सर पे बीच में लगता है पूरा घोंसला बना हुआ है। यह तरीका इस्लामी शरीयत की नजर में पसंदीदा नहीं। अहले इल्म ने लिखा है कि कजा यह भी है, कजा यानी जिससे अल्लाह के नबी ने मना किया, यह भी है कि आदमी सर के एक हिस्से के बाल बिल्कुल छोटे कर ले और वही सर के दूसरे हिस्से के बाल एकदम लंबे लंबे रखे, यह भी नापसंदीदा। तो आदमी को पूरे सर के बाल करीब करीब एक जैसे रखने की कोशिश करनी चाहिए। यह जो है अहले इल्म ने एक अदब इस अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बताए हुए अदब की वजाहत की है। हाजिर ने गिरामी कदर, यह कुछ मसाइल थे जो इंसान के जिस्म के बालों से मुताल्लिक थे। आप देखें कि इस्लामी शरीयत ने हमको क्या क्या सिखाया है। इतनी छोटी छोटी बाल, आप बोलते हैं मिसाल के तौर पर कहते हैं बाल से ज्यादा बारीक, ये बाल से ज्यादा बारीक नहीं है, लेकिन बालों से मुताल्लिक तक इस्लाम ने हम और आपको सिखाया है। एक अच्छे मुसलमान की तरह हमें इन तमाम आदाब का ख्याल रखना चाहिए। अल्लाह से दुआ कीजिए कि अल्लाह ताला मुझे और आप सभी हजरात को, तमाम ख्वातीन को जो बातें हम कहते सुनते हैं इनको समझकर अमल पैरा होने की तौफीक अता फरमाए। आमीन व आखिर दावाना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।